I'm sorry. I'm sorry. मैं तुमको नहीं छोड़ूंगी। ओ, अरे क्या हुआ? अरे हो बेटा, क्या हो गया तेरे को? पगला गए हो क्या सुबह सुबह? अच्छा अच्छा ठीक है। हाँ, सुबह सुबह क्यों तंग करते हो? बताओ क्या हुआ? अरे मैं बोल रहा था कि तुम खेत खनने के लिए जाओ ना। अच्छा अच्छा ठीक है चलता हूँ मैं। दोस्तों आ जाओ जल्दी। अच्छा ठीक है चलो हल के चलते हैं। ओके